गणित के ऐसे ऐसे तरीके सिखाऊंगा, दिल से आवाज आएगी गजब। आरपीएफ कांस्टेबल का सवाल है, एक आदमी एक जर्नी 28 घंटे में पूरी करता है। वह जर्नी का पहला 1/3 भाग 81 की चाल से और बची दूरी 27 किलोमीटर पर आवर की चाल से कवर करता है। उसकी यात्रा की कुल दूरी क्या है? डी मान के सॉल्व मत करो। 81 और 27 का एलसीएम 81 मैंने टोटल डिस्टेंस मान ली। अब 1/3 1/3 भी करना है तो मैंने 3 से गुणा कर ली। मान लीजिए कुल दूरी है। अब इसका 1/3 क्या होगा? 81। बचा कितना फिर? 2 गुणा 81, तो 1/3 81 यूनिट डिस्टेंस गए 81 किलोमीटर पर आवर की चाल से। कितना समय लगेगा? 1 घंटा। बची दूरी आप गए 27 किलोमीटर पर आवर की चाल से। कितना समय लगेगा भैया? 27 × 81, 3 दूनी 6 घंटा। टोटल टाइम लगा जी 1 + 6 7 घंटे। लेकिन सवाल तो कह रहा है कि टोटल टाइम 28 घंटे लगा है, जो कि 4 गुना है। अगर 4 गुना है तो कुल दूरी भी मेरे भाई इसका 4 गुना होनी चाहिए। 81 या 243 का 4 गुना मेरे भाई 960 और 12 972 किलोमीटर कुल दूरी है। यह है असली चैंपियन मेथड मेरे भाई, सी ऑप्शन। 81 का मल्टीपल भी चेक कर सकते थे।